क्या आपका बच्चा भी हमेशा मुंह खोल के सांस लेता है, जोर जोर से रात को स्नोरिंग करता है? तो ये एडिनोइड एनलार्जमेंट की वजह से होता है, जिसमें नाक के पीछे वाली एक हड्डी होती है वो बढ़ जाती है। इसके ज्यादातर जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं वो होते हैं कि बच्चा मुंह से सांस लेता है, नाक से उसे सांस नहीं आती, नेजल कंजेशन फील होता है जिसकी वजह से आवाज उसकी काफी भारी होती है, रिकरेंट बच्चों को कोल्ड कफ बना ही रहता है और नाक से बहुत ज्यादा पीले कलर का डिस्चार्ज निकलता है और इसकी वजह से रात को उसको बहुत तेज खर्राटे आते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप एक बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन एग्राफिस न्यूट्रिएंट्स 30 पावर में जो है बच्चे के लिए इस्तेमाल करें। 2 बूंदे दिन में 3 बार 1 चम्मच पानी के साथ आपको देना होगा।